सर्दी जुकाम के लिए हमारे यहाँ बनती है एक स्पेशल चाय। तो चलिए बनाते हैं। भगोने में रख दिया मैंने गर्म होने के लिए पानी। खलबट्टा ले लिया। अदरक कूट लेंगे अच्छे से, धीरे धीरे कूटेंगे इसको जब तक इसका पानी निकल ना जाए अदरक का। उसके बाद हम डालेंगे लौंग, इलायची, काली मिर्च। उसके बाद इसको भी अच्छे से एक ही साथ कूट लेंगे मिला के। कूटने के बाद इसको हम डाल देंगे भगोने के पानी में। इसको अच्छे से उबालेंगे। उसके बाद हम डालेंगे तुलसी का पत्ता, हल्की सी चाय पत्ती। उसके बाद ये चाय पक जाएगी। अच्छे से इसको पकाना है धीमी आंच पे, पक जाएगा अच्छे से। उसके बाद ये देखिए चाय बन के हमारी हो गई है तैयार। अब देखिए हम चलिए हम इसको कप में निकाल लेते हैं। चाय हमारी बन के हो गई है तैयार। तो चलिए पीते हैं सर्दियों वाली खांसी जुकाम की चाय। थैंक यू।